स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल साबिर उस्ताद में। आज हमारे पास 3 किलोवाट का ऑटोमेटिक का ये स्टेबलाइजर आया है। देखिए साइज़ ये कितना ज़्यादा, ये 11,000 की लाइन से फूका हुआ है। इसमें 11,000 का करंट चला गया था, तो इस वजह से पूरा ट्रांसफार्मर पूरा फूक चुका है। और इसे हम इसे असेंबल करेंगे, दोबारा बांधेंगे। ये देखिए गाइस, हमने इसको काफ़ी ठोका। इसके कनेक्शन ये 130 से 440 तक काम करता है। सिंगल डबल दोनों उस पर काम करता है। आप किसी को इश्यू हो, पूछना हो तो आप पूछ सकते हैं, कनेक्शन के बारे में पूछ सकते हैं। देखिए गाइस, बहुत परफेक्टली काम किया जाता है, आप पूछ सकते हैं।